हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं आशा उम्मीद करता हूँ आप लोग पहले से ज़बरदस्त और शानदार होंगे अपने लाइफ में। दोस्तों देख सकते हैं अभी हम लोग आए हैं अपने गांव की तरफ। नदी काफ़ी बेहतरीन और नेचुरल सीन है, चारों तरफ आप देख सकते हैं। बहुत अच्छा सीन है। हम लोग जब भी छुट्टी में रहते हैं, जैसे काम के सिलसिले में अगर जाना पड़ता है तो वैसे बिजी ही रहते हैं। अगर किसी दिन हम लोग को छुट्टी मिलता है, फ़ौरन चले आते हैं नदी की तरफ वीडियो बनाने के लिए एवं नहाने के लिए या फिर बाइक वगैरह धोने के लिए, क्योंकि बहुत ही अच्छा लगता है नेचुरल सीन में थोड़ा टाइम स्पेंड करने के लिए। तो एकदम लास्ट तक मेरे ब्लॉगिंग में बने रहें, क्योंकि आज हम आए हैं अपने घर तरफ के नदी और दिखाने वाले हैं आप लोगों को इधर का व्यूज़ कितना अच्छा है। सो ठीक है, चलिए ठीक है, थैंक यू सो मच, मिलते हैं